यार वो कद्दू का वो खाया था हलवा बना के ना, उसकी वजह से। जब ये प्रेशर आया होता है ना, समझ ही नहीं लगती कुछ यार, यूजलेस हो जाता हूँ, यूजलेस उसकी वजह से। यार तो वॉशरूम कहीं, बाथरूम कहीं होगा किस तरह? क्या मैंने तो नहीं किया यार, क्या सबूत है, क्या सबूत है मैंने किया है? देखो 2 में पता चल जाता, 3 में नहीं पता चलता। कल वो कोरोना बहुत हो गया ना, तो उसका मैं स्प्रे कर रहा हूँ, सैनिटाइजर तो और निकल रहा है कोरोना यार, सैनिटाइजर कर रहा हूँ ना आपके अंदर जितने जर्म्स है ना। कोरोना हो ये निकल के मेरे को। मैंने तो कुछ नहीं किया यार, ये आप लोगों ने किया, ये मेरा वाला नहीं है। हंस रहे हो यार, गंदगी फैला रहे हो, ऊपर से हंस रहे हो। क्योंकि मेहनत करते रहो, मेहनत से पीछे नहीं हटना, 6 महीने दिल लगा के काम करो, इंशाल्लाह से आप लोग का नाम भी आगे आएगा। हर रोज को सवाल होता है, हर किसी का टाइम आता है, मेरा टाइम है, कल कोई और होगा, तो ये चलता ही रहता है, ये सोशल मीडिया। तो भाई मेहनत करो, बाकी यहाँ पे अच्छे कंटेंट की कदर नहीं है। मैं तो बोलता हूँ चवल वीडियो बनाया करो, नाम तुम्हारा जल्दी आ बड़ी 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 अच्छी बात कर दी। मतलब जैसी आवाम होती है वैसे कंटेंट होते हैं। कंटेंट होते हैं यार, अच्छे कंटेंट हमने इतने मैंने बनाए, 4 साल का 10-10 मिलियन पे, बंदे ही नहीं पहचानते थे। क्या फायदा फेम का, कोई पहचान है? अभी ये 4 डायलॉग बोल दिया आपका कि दुनिया पागल हुई है। 3, 2, 1 पिल्ले, हर जगह रोडों पे दुकानों में लोग मजाक मस्तियां करे, पिल्ले पिल्ले, खुद उधर। तो अच्छा लगता है आपको ये जो मजाक मस्तियां कर रहे होते? कभी ऐसा हुआ है आपको? नहीं, ये मेरे साथ तो नहीं करते, मेरे पीछे भी कर रहे होते, मेरे को लोग बताते हैं ना, तो काफी वीडियो भी आ रही होती है, मैं देख रहा होता हूँ, मेरे को सेंड भी कर रहे होते हैं लोग, तो मैं देखता हूँ काफी जगह पे रोडों पे जा रहे अपनी मजाक मस्तियां, पिल्ले पिल्ले। अवैध भाई जितने मशहूर होते हैं उतनी ज्यादा जो है वो तनकीद का निशाना भी करना पड़ता है। वो एक खातून है आपके साथ होती है, वो अवेस कर रही होती है, वो कौन है? वो मेरी असल में मेरी वाइफ है। अच्छा, हाँ। वो वाइफ है या फिर स्क्रिप्टेड आप जो है वो बनाते रहते हैं, या वाकई वाइफ है आप? नहीं, वाकई वाइफ। अच्छा, वाइफ है, मतलब सही है। मतलब आपकी जो कामयाबी का राज है वो वाइफ है? नहीं, वो उसको कामयाबी मैंने की है। अच्छा, मतलब वाइफ को भी कामयाबी आपने दे दी। मतलब ये हो गया जी, वाइफ को भी कामयाबी जो है वो पिल्ले ने दे दी। अच्छा जी, बड़ा अच्छा लगा पिल्ले आपसे बात करके। अच्छा, ये एक आखिरी सवाल मैं पूछना चाहता हूँ, जैसे कि हम अक्सर आप रोड पे निकलते हैं तो कोई पीछे, कभी बाइक पे बैठ गए आप, कभी कार में चले गए आप, तो पीछे से कोई आवाजें तो लगाता होगा, पिल्ले पिल्ले बोलना आपको अच्छा लगता है कि कोई यार पीछे से पिल्ले आवाज लगाता है? पिल्ले का मतलब क्या है? ये मैं मास्क भी लगाता हूँ ना, कैप भी लगाता हूँ, उस पर भी मेरे को पहचान जाते। ये सज्जाद भाई खड़े हुए हैं, सज्जाद भाई को तो सब पता है। इतनी आवाज है रोडों पे, इतनी आवाज है, यकीन करो, पिले पिले, क्योंकि ये मेरी निशानी है ना, इसको छुपा दो फिर भी नजर आ जाए। तो बहुत आवाजें लगती है, तकरीबन दिन में 2000 तो आवाजें सुनता हूँ रोडों पे।